सर्दी, खांसी और कफ का असरदार घरेलू उपाय। दोस्तों, आपका स्वागत है आयुर्वेदा इंडिया चैनल में। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं घर पर ही कैसे करें सर्दी, खांसी और कफ का आसानी से उपचार। तो दोस्तों, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और क्लिक कीजिए बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिलता रहेगा। दोस्तों, आप हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों और परिवारजनों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों, हमारे घर में पाई जाने वाली तुलसी हमें बहुत तरीके से मदद करती है, क्योंकि तुलसी ही वो एक ऐसा पौधा है जिसमें बहुत सारे चमत्कारी गुण होते हैं। तुलसी का उपयोग करके आप सर्दी, खांसी और कफ को 10 मिनट में ठीक कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कैसे। तो दोस्तों, 1 कप पानी में 5 से 6 तुलसी की पत्तियां डालकर उबाल लें और फिर इसे ठंडा करके दिन भर में 2 से 3 बार पिएं। दोस्तों, इसके बाद है मेथी दाना। तुलसी की ही तरह मेथी दाना भी सर्दी, खांसी और गले के दर्द में बहुत उपयोगी होता है। इसके इस्तेमाल से शरीर में गर्मी आती है और सर्दी पर तुरंत असर पड़ता है। इसके लिए दोस्तों, 1 गिलास पानी में मेथी दाने को 5 से 10 मिनट तक उबाल लें और फिर इसका दिन में 2 बार सेवन करें। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप चाहें तो 20 से 25 दाने मेथी दाने के रात में पानी में भिगा दें। सुबह उठकर इसे अच्छे से उबालें। जब ये पानी आधा रह जाए तो उसे ठंडा करके दिन भर इसका सेवन कर सकते हैं। इससे भी सर्दी, खांसी और कफ से आपको जल्द राहत मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों, अगला नुस्खा है वो है काली मिर्च। काली मिर्च के अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, जो कि सर्दी, जुकाम के इन्फेक्शन को तेजी से खत्म करती है। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च मिलाकर इसका दिन में 2 से 3 बार सेवन करें। सर्दी में तेजी से सुधार आएगा। अदरक, गले के दर्द और तेज खांसी होने पर अदरक सबसे ज्यादा फायदेमंद है। अदरक को कद्दूकस करें और उसे 1 गिलास पानी में उबाल लें और फिर ठंडा हो जाने के बाद दिन में 2 बार इसका सेवन करें। ऐसा करने से हमें इन्फेक्शन और वायरस से दूर रखता है, साथ ही सर्दी, खांसी की प्रॉब्लम में सुधार डालता है। इसके बाद है दोस्तों हल्दी। आयुर्वेद में हल्दी को शरीर के लिए शुद्धिकरण के लिए इस्तेमाल किया जाता है। किसी भी तरह का बुखार और शरीर में दर्द को हल्दी तेजी से ठीक कर सकता है। बहुत ज्यादा सर्दी और खांसी होने पर सुबह शाम हल्दी पाउडर को गर्म दूध के साथ मिलाकर इसका सेवन करें। साथ ही आप हल्दी की चाय बनाकर भी पी सकते हैं। इसके लिए आपको हल्दी को थोड़ा सा भूनना है, यानी कि इसे बिना घी और तेल के आप इसे पहले फ्राई पैन में सेक लीजिए और इसके बाद आप इसमें गर्म पानी डालकर इसे थोड़ी देर तक उबालें। इसको पीने से आपके गले को तुरंत राहत मिलेगी। इसके बाद है दोस्तों गुड़। अगर सर्दी, खांसी बहुत ज्यादा बढ़ गई हो, कई तरह के प्रयास करने पर भी फायदा नहीं मिल रहा हो, तो ऐसे में गुड़ के इस्तेमाल से तुरंत राहत मिलती है। गुड़ और अदरक को बराबर मात्रा में पीस कर इसमें 1 चम्मच तुलसी का रस मिला लें और इसे धीमी आंच पर गर्म कर लें। उसके बाद जब ये हल्का गर्म रह जाए तब इसका सेवन करें। ज्यादा से बढ़ी हुई सर्दी, खांसी में भी और गले के दर्द में भी ये राहत देता है। किशमिश। बारिश और ठंड के मौसम में किशमिश शरीर को गर्म बनाए रखने में मदद करता है। सर्दी, खांसी जैसी समस्या में किशमिश का सेवन करने से तुरंत लाभ मिलता है। 1 मुट्ठी किशमिश को 2 चम्मच अदरक पाउडर यानी कि सौंठ के साथ मिलाकर 1 गिलास पानी में उबाल लें। उसके बाद हल्का गर्म रह जाने पर इस पानी का सेवन दिन में 2 बार करें। सर्दी, खांसी, कफ से तुरंत राहत मिलेगी। इसके बाद है दोस्तों अंगूर। सूखी खांसी और गले में जलन तथा सर्दी होने पर अंगूर का रस सुबह शाम पिएं। ये हमारी सेहत के लिए तो बहुत अच्छा होता ही है। इसके अलावा ये सर्दी, खांसी में भी हमारी मदद करता है। तो दोस्तों, ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको बहुत सारे घरेलू नुस्खे बताए सर्दी, खांसी और कफ से छुटकारा पाने के। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। दोस्तों, आप हमारे नुस्खों को अपनाएं और हमें जरूर बताएं कि आपको इसका कितना लाभ मिला। हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपकी राय और सुझाव का इंतजार रहेगा। जुड़े रहें आयुर्वेदा इंडिया के साथ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।